Hello and welcome everyone to today's news analysis done by me, Gauri Verma. So today is 14th of January 2020, and as you all know, on this platform we discuss important news with respect to judicial service examinations. So in today's newspaper, we will going to discuss important news which we're going to cover facts, figures, important articles, editorials, and much more. So without wasting time, let's get started. Here we have the first news today. See, it comes from Supreme Court, as you already know that Sabrimala ka jo case hai, wo usme Supreme Court ne ye bola tha that women are entitled to enter the Sabrimala temple, and just because particular custom says that women should not enter Sabrimala temple, so that did not does not hold any good. So 4:1 ke ratio se humne dekha tha ke women ke favor mein aaya tha ye judgment. और यहाँ पर एक रिव्यू पिटीशन फाइल हुई है ओके तो यहाँ पर जो सुप्रीम कोर्ट है उन्होंने बोला इट विल नॉट गोइंग टू रिव्यू सबरीमाला केस टू एग्जामिन लार्जर इश्यूज ओके तो यहाँ पे जो 9 जजेस बेंच लेड बाय चीफ जस्टिस प्रेजेंटली जो हमारे चीफ जस्टिस है शरद ए बोबड़े उन्होंने बोला है इट्स ऑब्जेक्टिव वाज नॉट टू रिव्यू द सबरीमाला वुमन एंट्री केस बट एग्जामिन लार्जर इश्यूज ऑफ अब हम ये देख लेते हैं कि लार्जर इश्यूज क्या है लाइक द प्रोहिबिशन ऑफ वुमन फ्रॉम एंट्रिंग मॉस्क and temple to genital mutilation among Dawoodi Bohras and the Bellic of Parsi women who married interfaith from entering the fire temple. So basically, यहाँ पे एक larger perspective जो है वो examine करेगा Supreme Court. It will going to be about women right prohibition जैसे कि जो women है उनका भी होता है mocks में जो है जाने के लिए and genital mutilation जो है एक बहुत ही burning issue है यहाँ पर अमंग दावोदी बोहरास के बीच में तो उसे एग्जामिन करेगी तो लार्जर पर्सपेक्टिव पे कॉन्सेंट्रेट करेगा सुप्रीम कोर्ट यहाँ पे जो बेंच है उन्होंने ये भी बोला है कि इट विल गोइंग टू एग्जामिन द लीगैलिटी ऑफ एसेंशियल रिलीजियस बिलीफ व्हिच प्रोहिबिट वुमन फ्रॉम एंटरिंग टू मॉस्क एंड टेम्पल एज वी हैव ऑलरेडी सीन So here the issue which arises is that it will going to be a wider issue that whether essential religious practices be afforded constitutional protection under Article 26. So एक बस ये नहीं है कि जो woman है वो temple में enter कर सकती है ना नहीं जो बाकी जितने भी आपके religions हैं उनमें भी जो भी woman discrimination होता है religious temples को लेकर या religious जो भी जैसे मस्जिद हो गई ओके तो ये सारी जो प्रॉब्लम है वो सारे लार्जर पर्सपेक्टिव को देखते हुए डिस्कस किया जाएगा मूविंग अहेड हाउस में ने लुक इनटू सरोगेसी इशू सो बेसिकली सरोगेसी इज पास्ड द बिल वाज यू नो इंट्रोड्यूस्ड In the 2019 surrogacy regulation bill, and this particular bill banned commercial surrogacy. So, यहाँ जो objective है, this bill का वो ये है कि जो commercial surrogacy है, वो ban की जाए. Alright. अब यहाँ पर कुछ nuances हैं इस bill में. वो basically analyze करेगी एक house panel. तो there are some controversial points raised in the bill, which are debatable. So the bill in itself asks for a couple to have been married for at least 5 years and proven infertility as possible applicant for surrogacy. So here, basically, agar aap surrogacy ke through you want to have a child, yahan mandatory hai ki aapki shaadi ko 5 saal guzar gaye ho and jo wife hai, she should be proven infertile. यहाँ पे ये जरूरी है कि इनफर्टिलिटी प्रूव हो तभी आप सरोगेसी का ऑप्शन रख सकते हो तो यहाँ पे दो पॉइंट्स आपको याद रखने हैं देखिए एक तो होता है कमर्शियल सरोगेसी एंड इट अनदर इज अल्ट्रुइस्टिक सरोगेसी तो अल्ट्रुइस्टिक सरोगेसी क्या है कि व्हेन यू आर एक्चुअली कन्विंसिंग सम ऑफ योर क्लोज रिलेटिव टू गो फॉर सरोगेसी सो यहाँ पर ऐसा कमर्शियल सरोगेसी को तो कम्प्लीटली बैन करता है ये बिल ओके बट अल्ट्रुइस्टिक सरोगेसी को अलाउ कर रहा है सो यहाँ पर जो डेफिनेशन है क्लोज रिलेटिव की वो उसको बाइफरकेट नहीं किया है उसको टोटली डिटेल में नहीं समझाया गया है तो यहाँ पर जो हाउस पैनल है इट विल गोइंग टू एग्जामिन दिस थिंग आल्सो इट इज रिगार्डिंग द राइस इन अ डायलॉग ओके सो यहाँ पे आपको प्रीलिम्स के हिसाब से ये तीनों नाम जो है वो इम्पोर्टेंट है याद रखने के लिए रशियन फॉरेन मिनिस्टर सर्गे लेवरो
Iranian foreign minister वही जारिफ एंड ऑस्ट्रेलियन फॉरेन मिनिस्टर मैरिस पैनी। तो यहाँ पे ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखने प्रीलिम्स में आजकल ऐसे आउट ऑफ द बॉक्स क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं। वन ऑफ सच क्वेश्चंस आई रिमेंबर वाज आफ्टर डीजेएससी, सो इट वाज अगेंस्ट इट वाज रिगार्डिंग द अमेरिकन फॉरेन एम्बेसडर। सो जो भी आपके मीटिंग्स जब होती हैं, ऐसे डायलॉग्स होते हैं, कॉन्फ्रेंसेस होती है, तो जितने भी लोग आते हैं उनके इनवॉइस आते हैं, तो उनके नाम रखने प्रीलिम्स इंटरव्यू से इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। मूविंग अहेड, द टाइटल ऑफ द राइस इन अ डायलॉग दिस ईयर इज नेविगेशन नेविगेटिंग द अल्फा सेंचुरी, वेरी इंपॉर्टेंट फॉर पॉइंट फ्रॉम अ एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू। अपाचे चिनूक हेलीकॉप्टर्स टू मेक डेब्यूट एट रिपब्लिक डे परेड, वेरी इंपॉर्टेंट, अनदर वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फ्रॉम यू नो प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू। सो चिनूक एंड अपाचे यू नीड टू रिमेम्बर दे आर हेवी लिफ्ट हेलीकॉप्टर्स एंड दे विल गोइंग टू बी इंडक्टेड इन IAF and they were going to make their debut in Republic Day. So important question. So I will going to end today's session over here. Thank you so much. Have a great day ahead.